शामिल करते हैं चनियोट से। चनियोट में वज़ीर-ए-आज़म कामयाब जवान स्कीम के तहत ट्रैक्टर काश्तकारों के हवाले से गए। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत महफूज अहमद ने चाबियां काश्तकारों के हवाले की। अब तक कितने ट्रैक्टर्स दे दिए गए हैं ये भी आपको बताएंगे। चनियोट में वज़ीर-ए-आज़म कामयाब जवान स्कीम के तहत ट्रैक्टर काश्तकारों के हवाले कर दिए गए। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत महफूज अहमद ने चाबियां काश्तकारों के हवाले कर दी। चनियोट में वज़ीर-ए-आज़म कामयाब जवान स्कीम के तहत ट्रैक्टर्स काश्तकारों के हवाले कर दिए गए। दूसरी जानिब